भैया 5 का दूध दे दो। पापा मुझे ये 20 वाला ठंडा पीना है। इतनी सी बोतल का 20 रुपए? नहीं नहीं भाई साहब इतनी कंजूसी क्यों कर रहे हो? बात कंजूसी की नहीं है, क्योंकि मैं 2 रुपए में पतीला भर का जूस बना लेता था। वो कहते पापा घर के पास वाली दुकान से 1 रुपए की रसना और 1 रुपए का जलजीरा लेता था। फिर पापा फिर उन्हें एक बड़े से पतीले में पानी भर के डालता था और ऊपर से थोड़ी सी शक्कर, फिर उसे मिक्स करके बनता था जूस। कैसा लगता था पापा? अरे जबरदस्त। और बाकी का जूस मैं और मेरे गली के सारे दोस्त मिलकर पी लेते थे।